बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। पाकिस्तान के पहले मार्बल पॉलिशिंग यूट्यूब चैनल क्लीन एंड शाइन मार्बल पॉलिशिंग पर खुश आमदीद। आज हम आपको मास्टिक के साथ फिलिंग करना सिखाएंगे। पहले आपने मास्टिक लेनी है, फिर उसमें जो है हार्डनर आपने मिक्स करना है। अब हार्डनर मिक्स करने लगे, ये दिखाएं। इतनी मिकदार हार्डनर की है और ये मास्टिक है। चलो जी करें मिक्स। ये मिक्स हो रही है। इनके साथ हम जो है मार्बल टाइल्स के जो जॉइंट्स हैं उनको फिल करेंगे। ये जॉइंट देखें एक मिनट, ये देखें, इसमें आप जॉइंट भी फिल कर सकते हैं, क्रैक भी, और इसकी ताकत जो है वो सीमेंट से कई गुना जो है वो ज़्यादा है। एक बार लग जाए ये क्रैक भी फिल करे तो दोबारा ये निकलती नहीं है, इतनी स्ट्रेंथ है इसकी। ये देख ऐसे फिल करते हैं। पहले आपने दर्जे साफ़ कर लेनी है अच्छी तरह, फिर इसके अंदर कलर मिक्स करना है, फिर आप जो है इसको फिल करते जाए। ये देखिए, ये दूसरा जॉइंट ये इस तरह आपने ये फिल करना है। ये बहुत ही पायदार चीज़ है। इटली में और मिडिल ईस्ट में इसी से फिलिंग करते हैं। इसकी ताकत बेइंतहा है। अच्छा, ये दर्जें आपकी खुश्क होनी चाहिए, इसके अंदर पानी नहीं होना चाहिए। ऐसे जो आप फिल कर सकते हैं, छोटे छोटे पिन होल, क्रैक। इसे मार्बल एडिसिव भी कहते हैं। ये जेली नहीं है, ये रेज़न नहीं है। रेज़न और जेली बेकार चीज़ है, वो आपके पैड्स और जो अब्राजिव हैं उनमें फंस जाती है, बटियाँ वगैरह जिसे कहते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी मददगार साबित हुआ होगा और आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन जो है वो प्रेस कर दें, ताकि जब भी इस किस्म के वीडियोस अपलोड करूं, ये थे अकमल शहजाद खान, आप तक नोटिफिकेशंस पहुंचते रहें।